Greetings, how are you all? Welcome to our YouTube channel. I hope you all must be fine and enjoying your studies to our YouTube channel. Students, we were discussing about constitution and we have discussed about its meaning and so many things we have already discussed. And today we will be discussing about some of our fundamental rights and duties. So, and we will be studying about responsibilities and managing more about it. So, let's begin our journey to first know about fundamental rights. Fundamental rights. What do you mean by fundamental? Fundamental means the thing which is equal to everyone. That means each and every citizen of the country, that person has been given certain rights. Fine. Whether that person is belonging to Kashmir, Kanyakumari, Gujarat, Arunachal Pradesh, very rich family, very poor family, below poverty line, that doesn't matter at all. The thing is that this thing is available, these rights are being available to each and every citizen of the country. Fine. So let's see what are these rights. First is right to equality. Equality means equal. Isn't it? We study in mathematics also. That means both the sides are equal. There is no discrimination when equality sign is there. Equality means what? कोई भी आपसे कोई भी discrimination नहीं कर सकता. Equal means बराबर का हक देना किसी को. Equality before law. The law which are being made by the Indian Constitution are equal for each and every citizen of the country. Without any sort of discrimination that this person is rich, this person is poor, this person belongs to higher society, high class, this person belongs to lower class or anything like that. So, equality means equal before, in front the eyes of a law. कानून की निगाहों में सभी लोग एक समान हैं, उसमें किसी भी तरह का भेदभाव या डिस्क्रिमिनेशन बिल्कुल नहीं है. ठीक है. नेक्स्ट इज इक्वल प्रोटेक्शन ऑफ लॉ. जो भी नियम कायदे कानून सरकार ने बना रखे हैं वो सबके लिए है. वो अगर ये कहते हैं कि भी 14 वर्ष की आयु से पहले किसी भी बच्चे को कोई भी लेबर वाला काम नहीं करना है, ठीक है, तो वो क्या है, चाइल्ड लेबर कहलाएगा. तो ये जो लॉ है वो सबके लिए कि जो भी 14 साल के आयु के बच्चे हैं चाहे वो किसी भी फैमिली से बिलोंग करते हैं वो लॉ जो है उनको प्रोटेक्ट करता है. जैसे कि डाउरी है, ठीक है, ऐसा नहीं है कि वो जो लोअर क्लास पीपल्स होते हैं या फिर बिलो द पॉवर्टी लाइन है या फिर मिडिल क्लास फैमिली, उन्हीं के अंदर वो पॉवर्टी वाला सॉरी डाउरी वाला सिस्टम है, दहेज प्रथा है. Sometime exception cases are being formed. जितना भी इंसान के पास होता है उसकी लालसा आगे और बढ़ती ही जाती है पैसे की, ठीक है, तो इसलिए वो चाहते हैं कि और से और हो. तो डाउरी के केसेस अगर हायर सोसाइटी से भी आ रहे हैं या रिच लोगों से भी आ रहे हैं कि भी हमें तो लग्जरी कार ही चाहिए और बहुत सारी चीजें हैं, तो वो प्रोटेक्शन है कि भाई अगर डाउरी का लॉ बना है तो वो चाहे रिच फैमिली से बिलोंग करता हो चाहे पुअर फैमिली से बिलोंग करता हो, दैट लॉ इज गोइंग टू रिमेन same for everyone. That means the law is there to protect the rights of the individual. Fine. It does not belong matter at all that that person is rich, poor, belonging from higher society, lower society, doesn't matter. Equal means equal in front of the eye of the law. That is prohibition on discrimination on ground of religion. Religion, you might have studied in history also that at olden days there was certain sort of discrimination in Indian society that this is Brahmin, this is Kshatriya, this is Shudra. So discrimination was there. But now it has been made that there has to be no discrimination on any basis, especially on the basis of religion. Fine. Then is equal access to shop, parking cars, hotels, etc. That means every person is equal. जब हम किसी भी घाट पे जाते हैं, गंगा जी के घाट पे या बनारस के इतने सारे घाट हैं, वहां पे जब हम स्नान करते हैं या जो स्नान की प्रथा होती है कि भाई सब डुबकी लगाने चाहे वो किसी भी जात धर्म संप्रदाय का हो, उसमें कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं है.
गुरुद्वारे में देखिए लंगर लगता है, तो इतने लाखों लोगों का, हजारों लोगों का खाना बन रहा है और सब लोग उसी लाइन में बैठ के, चाहे वो अमीर हो, गरीब हो, शूद्र हो, किसी भी, चाहे जितने भी हो, सब लोग वहां पे निस्वार्थ भाव से सेवा करते हैं। लोगों वो मंदिर गुरुद्वारे को साफ कर रहे हैं, खाना बनाने में मदद कर रहे हैं, लोगों के जूठे बर्तन को मांज रहे हैं, है ना, और जिस भी तरह से वो सहायता कर सकते हैं, चाहे वो अन्न धन देकर, चाहे जैसे भी, और सब लोग बिना किसी भी डिस्क्रिमिनेशन के एक साथ बैठकर खाना खा रहे हैं। तो ये गुरु नानक साहब का ये जो करने का ऑब्जेक्टिव यही था कि भी जो डिस्क्रिमिनेशन बना रखी है ना सोसाइटी में कि दिस इज पुअर, दिस इज रिच, आई एम बिलोंगिंग फ्रॉम हायर सोसाइटी सो आई एम वेरी ग्रेट, और दिस पर्सन इज बिलोंगिंग फ्रॉम शूद्र, देन आई शुड नॉट टच हिम और थिंग्स लाइक दैट। सो दीस थिंग्स वर देयर टू टोटली प्रोहिबिट फ्रॉम द सोसाइटी। सो रिलीजियस ग्राउंड पे ये सारी चीजें बिल्कुल नहीं, सबके लिए वो घाट से में सबके सबको बिल्कुल स्वतंत्रता है कि चाहे जिस घाट पे जाके स्नान करे, उसमें कोई भी कास्ट के बेस पे कोई भी डिस्क्रिमिनेशन नहीं है। दैट इज इक्वालिटी ऑफ अपॉर्चुनिटी इन एम्प्लॉयमेंट। एम्प्लॉयमेंट का मतलब रोजगार। जब हम रोजगार चाहते हैं, ये चाहते हैं कि भाई किसी को नौकरी मिले, तो ये नहीं कह सकते भाई चाहे कितना भी अगर कोई भी क्वालिफाइड है, अगर वो बैकवर्ड सोसाइटी से बिलोंग करता है, तो हम उसको एसेस नहीं करेंगे कि आप आइए और आपको एम्प्लॉयमेंट मिले। इट इज नॉट लाइक दैट। द थिंग इज दैट इफ दैट पर्सन इज डिजर्विंग इनफ, देन डिजर्विंग, क्वालिफाइड एंड एलिजिबल इनफ फॉर द जॉब, दैट पर्सन शुड बी गिवन द जॉब विदाउट एनी सॉर्ट ऑफ डिस्क्रिमिनेशन। राइट? Abolition of titles. This means what? So many times, different kind of titles are being used, like Bharat Ratna or Tej Bahadur, Raj Bahadur. तो ये कहा गया कि इस टाइप की जो टाइटल्स हैं, जैसे कि हम लोग के यहाँ भारत रत्न किसको देता है, जिसने अपने एरिया में, अपने फील्ड में कुछ विशेष उपलब्धि प्राप्त की हो, विशेष योगदान दिया हो, उसको भारत रत्न मिलता है। लेकिन हम ये सोचे कि हम अपने नाम के पीछे भारत रत्न लगा लें, तो इट इज नॉट ट्रू। सो दिस काइंड ऑफ टाइटल्स आर टोटली बी प्रोहिबिटेड, इट इज नॉट शुड बी यूज्ड। देन अबॉलिशन ऑफ अनटचेबिलिटी। अनटचेबिलिटी क्या होती है? इसको छुआछूत बोलते हैं, या फिर जिसको बोलते नहीं इनको छूना नहीं है, अछूत है ये लोग, ठीक है, अछूत बोलते हैं, छुआछूत नहीं बोलते, अछूत बोलते हैं कि भाई दीज पीपल आर नॉट अलाउड टू टच बिकॉज दीज पीपल आर शुद्ध। फाइन, दे आर बिलोंगिंग फ्रॉम द लोअर कास्ट इन द सोसाइटी, दो दीज पर्सन शुड नॉट बी अलाउड टू गो टू द टेम्पल्स, वॉशिंग इन द टेम्पल्स, ऑल दीज थिंग्स वर प्रिवेलिंग इन आवर सोसाइटी। बट स्लोली एंड स्टडली थ्रू द डेवलपमेंट एंड थ्रू द अवेयरनेस ऑफ द पीपल एंड बाय ग्रोइंग द नॉलेज एंड कॉन्ट्रीब्यूशन ऑफ एजुकेशन, दीज अनटचेबिलिटी आर ऑलमोस्ट बीइंग अबॉलिश्ड। फाइन, सो दीज आर सर्टेन राइट्स टू इक्वालिटी, दैट मीन्स एवरी पर्सन, ईच एंड एवरी पर्सन of the country are equal, is treated equal without any sort of discrimination. Now let's study about rights to freedom of religion. Religion ki kaise freedom hai? Freedom of conscience and profession. Matlab hum jis bhi cheez mein hai, profession hai hamara, to hum usko manage kar sakte hain. Hum ye nahi hai ki bhai ye kaam hamare liye banaye nahi hai, hum isko karenge hi nahi. Every person is equal and जो भी वो प्रोफेशन वो करना चाहता है वो फ्री है, अपने अकॉर्डिंगली वो काम कर सकता है। नेक्स्ट इज फ्रीडम टू मैनेज रिलीजियस अफेयर। अगर कोई मुस्लिम है, गुरुद्वारे में जाके, मस्जिद में जाके उनको नमाज पढ़नी है, सिख है उसको गुरुद्वारे में जाना है, अपनी अपना अभ्यास करनी है, तो उसमें फ्री है, वो चाहे जैसे वो उसको फॉलो कर सकता है, उसमें कोई भी इंटरफेरेंस गवर्नमेंट की नहीं रहेगी। फ्रीडम टू गिव रिलीजियस इंस्ट्रक्शन इन सर्टन सर्टन इंस्ट्रक्शन, से कि अभी पूजा पाठ होता है तो उसमें इंस्ट्रक्शन दिए जाते हैं कि ऐसे करना है, वैसे करना है, ये रूल्स नियम कायदे कानून को जो है वो फॉलो करना पड़ता है। इसी तरह से सर्टन रिलीजन है उसमें कुछ नियम कायदे से रोजे का एक सिस्टम है कि हमें कब खाना खाना है, कब नहीं खाना है, कब कैसे क्या करना है, हर व्रत त्यौहार का अलग अलग ट्रेडिशन कस्टम होता है, तो वो बिल्कुल फ्री है, वो चाहे जैसे भी हो रिलीजन को है अगर, और वो उसको फॉलो कर सकते हैं, उसमें गवर्नमेंट कोई भी इंटरफेरेंस नहीं करेगी और बिल्कुल फ्री है वो पर्सन, पर्टिकुलर पर्सन अपने रिलीजन को
निभाने के लिए, उसमें जिसके भी नियम कायदे कानून है उसको फॉलो करने के लिए, उसमें गवर्नमेंट कोई भी इंटरफेरेंस नहीं करेगी। ठीक है, नाउ लेट्स स्टडी अबाउट राइट टू लिबर्टी। लिबर्टी का मतलब क्या होता है? इसको हम कह सकते हैं कि वी आर पर्सनली फ्री, पर्सनल फ्रीडम। जैसे कि राइट टू स्पीच एंड एक्सप्रेशन, वी आर फ्री टू गिव आर व्यूज, एक्सप्रेशन, बी अकाउंटिंग एनीथिंग। जैसे कि आजकल फेसबुक है, ट्विटर है, बहुत ही सोशल मीडिया साइट है, क्या होता है लोग अपनी अपनी राय रखते हैं कि भाई ये चीज गलत है या सही है। तो क्या है, एक हमें फ्रीडम है कि अगर कुछ भी हो रहा है सोसाइटी में एंड वी ऑल्सो वॉन्ट टू से समथिंग अबाउट इट, सो वी आर फ्री टू एक्सप्रेस आवर व्यूज ऑन दैट पर्टिकुलर थिंग। फाइन, दैट इज फॉर्म एसोसिएशन इफ वी वॉन्ट। जैसे कई बार होता है, आपने देखा भी होगा ना कि धरना प्रदर्शन हो रहा है या फिर हम लोग कम्युनिटी मार्च लेके जा रहे हैं, कैंडल मार्च लेके जा रहे हैं, किसी भी चीज का हम विद्रोह एक्सप्रेस करने के लिए कि वी डोंट सपोर्ट दिस थिंग, देन वी फॉर्म अ कम्युनिटी एंड डू थिंग। ऐसा क्यों होता है कि भाई हमें फ्रीडम है कि हमें जो एक्सप्रेस करना है, सपोज कोई किसी के अगेंस्ट कुछ गलत काम होता है या फिर हमें कोई लॉ पास आउट होना है और हम उसका साथ नहीं देना चाहते, तो धरना प्रदर्शन हो रहे हैं या फिर, तो ये सब चीजें हैं जो लीगली हम अपने व्यूज, अपने थॉट्स को एक्सप्रेस करने के लिए रख सकते हैं, हम एसोसिएशन फॉर्म कर सकते हैं। ठीक है, देन इज मूव फ्रीली थ्रू आउट द टेरिटरी ऑफ इंडिया। हम इंडियन है तो वी हैव द फुल राइट टू मूव एंड सेटल डाउन एनी पार्ट, इन एनी पार्ट ऑफ आर कंट्री। नो foundation is there that this person is belonging to Punjab, so why that person is going to settle down in Mumbai? No, we are free. Indian territory means our motherland, where ever we want to reside, stay, we can do so. But decide and settle in any part of India. That's what I have just said it right now. Throughout feeling कि मतलब कहीं भी हम सैर सपाटे जाए, हम घूमने फिरने जा रहे हैं तभी भी हम जा सकते हैं, कहीं भी हम जाके सेटल होना चाहते हैं तब भी हम कर सकते हैं। प्रैक्टिस एनी प्रोफेशन और टू कैरी आउट एनी ऑक्यूपेशन, हमारी काबिलियत के जैसे सपोज आई है चूज़न टीचिंग एज अ प्रोफेशन, किसी ने मेडिकल चूज किया होगा, किसी ने पुलिस किया होगा, सो मेनी थिंग्स आर देयर, तो हम फ्री हैं, कोई हम पे बाउंडेशन नहीं है। इस पर्टिकुलर कम्युनिटी के लोग ही टीचिंग में आ सकते हैं या इस पर्टिकुलर लोग के लोग ही डॉक्टर्स बनेंगे, आर्मी में जाएंगे, नो। जिसके अंदर वो काबिलियत है, हम छोटा मोटा बिजनेस करना चाहते हैं, हम कर सकते हैं। हम पे कोई भी मतलब हम सही काम कर रहे हो, लीगल काम कर रहे हो, कोई भी इन्फोर्स नहीं करेंगे भी आप यही करिए, आपकी कास्ट के लोग यही करेंगे, नो। राइट टू लिव एंड लिबर्टी, जीने का अधिकार सबके पास है। ठीक है, तो ये हमारे कुछ कॉन्स्टिट्यूशन की लिबर्टीज है जो हमें मिली हुई है। देन इज राइट टू मॉनिटर माइनॉरिटी ग्रुप, जो हमारी माइनॉरिटी ग्रुप्स है उनके पास भी कुछ राइट्स है, देखते हैं कौन से हैं। प्रोटेक्शन ऑफ लैंग्वेज कल्चर ऑफ उनका शेड्यूल ट्राइब्स जो होती है माइनॉरिटीज में आते हैं, उनका अलग कल्चर है, ट्रेडिशन है, वो लोग फ्री है कि वो अपने कल्चर और ट्रेडिशन को फॉलो करें, बचा के रखें और फ्यूचर तक पहुंचाएं। राइट ऑफ माइनॉरिटी टू एस्टैब्लिश एजुकेशन, वो अपना चाहे तो खुद से अपना एजुकेशन इंस्टीट्यूशन भी एस्टैब्लिश कर सकते हैं, मतलब कि वो अपनी कम्युनिटी को प्रमोट करने के लिए जो भी चाहे दे आर फ्री टू डू सो। फाइन, राइट अगेंस्ट एक्सप्लॉयटेशन, नेक्स्ट राइट, अगर कोई भी शोषण हो रहा है, एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है, तो हमें उसके विद्रोह करने के लिए भी राइट है, जो हमें ब्रिटिशर्स के टाइम में नहीं था। प्रोबेशन ऑफ एनी फोर्स लेबर, कोई हमें जबरदस्ती लेबर बना के काम नहीं कर सकता एट द टाइम विच वॉज प्रैक्टिस एट द टाइम ऑफ कॉलोनियल रूल, जिसमें वो प्रैक्टिस है। प्रोविजन ऑफ एम्प्लॉयमेंट ऑफ चिल्ड्रन इन हजार्डस जॉब, जैसे पटाखे बनाने की कंपनियां हैं, ठीक है, ऐसी जगह है जहां पर बच्चों की जानों का खतरा है, वैसे बच्चों का 14 साल की नीचे की आयु में तो कहीं पे भी लिया ही नहीं जाता, वो चाइल्ड लेबर कहलाता है, लेकिन उससे पहले उसके बाद भी, यही कि हम पटाखे बनाने की कंपनियां हैं और कुछ भी ऐसे हजार्डी जहाँ पे उनके बच्चों की जान का खतरा हो, ऐसी जगह पे हम बिल्कुल एम्प्लॉयमेंट नहीं दे सकते। तो मतलब हमारा कोई भी शोषण हमारा, हम पे कोई एक्सप्लॉयटेशन हमारा नहीं कर सकता है, ये हमारा कानूनी अधिकार है सारी सिटीजन को
दीज राइट्स आर बीइंग अवेलेबल, कि आप फ्री हो, फ्रीडम है आपके पास, कुछ भी काम करिए, अपने देश के लिए करिए, सही कामों में अपनी एनर्जी को चैनलाइज करिए और आगे बढ़िए। आपके पास माइनॉरिटीज लोगों को भी ये चांस है कि भाई अपने कम्युनिटी को आगे बढ़ाइए, पढ़िए लिखिए और स्वतंत्र देश के स्वतंत्र नागरिक बनके देश की उन्नति और प्रगति में अपना योगदान दीजिए। राइट अगेन एक्सप्लॉइटेशन, आपका कोई भी शोषण नहीं करेगा, नोबडी इज गोइंग टू एक्सप्लॉइट यू, दिस दीज आर बीइंग राइट्स व्हिच आर बीइंग प्रोवाइडेड टू एवरी सिटीजन ऑफ द कंट्री विदाउट एनी सॉर्ट ऑफ डिस्क्रिमिनेशन। राइट, so let's proceed further and know more about it. Dear students, now let's discuss about fundamental duties. As we have seen, there are certain rights which are been given by the our constitution which we enjoy a lot, isn't it? Apart from when we have given certain rights, so it becomes our moral duty also. So there are certain fundamental duties which one has to follow so that he can be said as a proper citizen of the country. So let's see what are the different kind of fundamental duties are being available. First is to abide by the constitution and respect the nation's flag and national anthem. Which when we are living in one country, we have a said national anthem, national flag, national symbol, so many things. So it becomes our moral duty, fundamental duties, that we have to protect all these things. We don't have to hamper all these natural things, right? Natural means national things, right? Then is to cherish and follow the noble ideas which inspire our struggle for freedom. We have got independence after so much of struggle. So it becomes our fundamental duties that we have to preserve all those moral ideals, noble ideals through which we have got our independence. We don't, not at any cost, we can think that we should be able to forget the sacrifices which our forefather has done to make our country free. Fine. So it is one of the most inspiring thing that we have to follow. Right? Then thing is that to protect the unity and integrity of India. If we are living in India, unity in diversity, so many people, crores of people are living together, having different culture, caste, communities, creeds, but following different kinds of religions, different traditions. But we don't have to forget that we are there. We are known all around the world through our unity and in diversity and unity and integrity. एक भारतीयता है कि इतने सारे करोड़ों लोग रहते हैं अलग अलग कास्ट कम्युनिटी के, जात और प्रथा के लोग हैं, सबकी अलग अलग ट्रेडिशन है, लेकिन सब लोग आपस में एक भाईचारे के साथ घुल मिलकर रहते हैं। ये हमारे पूरे विश्व में एक पहचान भी है, तो उसको बरकरार रखने के लिए हमारी एक रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम अपने नेशनल फ्लैग, नेशनल एंथम को रिस्पेक्ट दें, अपने हमारे जो पूर्वज हमारे लिए उन्होंने जितने कितनी कुर्बानियां दी हैं, बलिदान दिए हैं, उसको हम कभी ना भूलते हुए अपने आज़ादी के असल मायनों को हम लोग आज हम लोग जी रहे हैं, तो उनके सेक्रीफाइस या उनकी कुर्बानियों के ही नतीजा है कि आज हम लोग स्वतंत्र भारत में रह रहे हैं। तो ये हमारे रिस्पॉन्सिबिलिटी है कि हम उनके रिस्पेक्ट करें। नेशनल इंटीग्रिटी जिसके लिए हम पूरे विश्व में व्यापक हैं, जाने जाते हैं, तो उसको हम बनाएं, बरकरार रखें और आगे ले जाकर देश को। तो रेंडर नेशनल सर्विसेज, अगर हमें देश के उन्नति के लिए, प्रगति के लिए या फिर डिफेंस करने के लिए हमें सरहद पर जाना पड़े, डिफेंस करना पड़े अपनी कंट्री को, देश के लिए कोई काम करना है, तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, ये हमारी ड्यूटी है। Yes, we have to do certain things so that no enemy can look towards India in any evil way. Fine. Thus, to protect national harmony and spirit of brotherhood. हमें national harmony में रहना है, हमारे पास spirit रहे,
ब्रदरहुड की, भाईचारे की, जिसमें हम लोग साथ में एकजुट होकर रह रहे हैं और देश की उन्नति प्रगति के लिए काम कर रहे हैं, कि हमारे वी शुड बी ग्रोइंग आर नेशनल लेवल टू अ डिफरेंट हार्ट, ऑनर द डिग्निटी ऑफ वुमेन. इट इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट थिंग हाउ वी आर एबल टू प्रमोट द कल्चर ऑफ इंडियन ट्रेडिशन एंड वी हैव टू गिव रिस्पेक्ट टू द वुमेन्स ऑल्सो. ये नहीं है कि वो हमारे घर परिवार की है उम्मीद है. Each and every lady is to be given the same respect and dignity which she deserves. Next, to preserve our rich culture. As we all know, हमारे सबसे पहले सभ्यता विकसित हुई थी किसी भी विश्व में, सबसे ज्यादा प्राचीन हमारी सभ्यता है. तो उस सभ्यता को बरकरार रखने के लिए, बनाए रखने के लिए हमें उसके लिए काम करना है. हमें प्राचीन वो जो वेस्टर्न कल्चर से हम लोग जो कुछ सीख रहे हैं वो अगर अच्छी चीजें हैं तो अडेप्ट करिए, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपने कल्चर को भूल कर उनको अडेप्ट करें. नो वे, बिकॉज इन द होल वर्ल्ड वी द इंडियंस आर द फर्स्ट वन हु हैज गिवन अ लेसन टू द कल्चर एंड ट्रेडिशन टू रेस्ट ऑफ द वर्ल्ड, है ना. तो हमें अपने उस ट्रेडिशन को नहीं भूलना है. टू प्रोटेक्ट आर नेचुरल एनवायरमेंट, जो हमारे फॉरेस्ट हैं, रिवर्स हैं, डैम्स हैं, डैम्स का नेचुरल नहीं है लेकिन जितने फॉरेस्ट हैं, रिवर्स हैं, इन सारी जो नेचुरल चीजें हैं, इट इज आर रिस्पॉन्सिबिलिटी टू प्रोटेक्ट एंड सेफ गार्ड आर लवली नेचर. टू डेवलप अ साइंटिफिक टेम्पर एंड अ स्पिरिट ऑफ इंक्वायरी एंड रिफॉर्म. साइंटिफिक टेम्पर हो कि हाउ दिस स्पिरिट एंड रिफॉर्म्स के मिशन, किस तरह से हम चेंजेस ला सकते हैं अपनी सोसाइटी में, सो दैट वी कैन प्रोग्रेस हायर एंड हायर. To safeguard public property and give of the violence. It is our responsibility, it is our duty to safeguard the public property like roads, dams, police station, public booth, bus stop. So many things are public places are there. So, ये नहीं कि हम अपने घर को नीट क्लीन रखेंगे और वहां की जो public places है उसको जाके गंदा कर रहे हैं. नहीं, वो हमारे लिए ही बनाए हैं government ने. तो ये हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी बनती है कि हम उसको किस तरह से बेहतर से बेहतरीन बना सकते हैं और फिर फ्यूचर आने वाली जनरेशन उसको बचा सकते हैं, चाहे वो नेचुरल चीजें हो या फिर वो मैनमेड चीजें हो. तो ये उसको हमें पब्लिक प्रॉपर्टी को बचाना भी हमारी ड्यूटी है. उसके बाद है वायलेंस. वायलेंस को गिव अप करना, मतलब कि कोई भी जो वायलेंस वाला काम है वो हमें नहीं करना है जिसमें लड़ाई झगड़ा मारपीट ये सारी चीजें आती है. टू स्ट्राइव टूवर्ड एक्सीलेंस ऑफ फेयर, मतलब हर चीज में हमें एक्सीलेंस करने की कोशिश करनी है, बेहतर से बेहतरीन करने की कोशिश करनी है. सो दैट ऑल दीज थिंग्स आर द रिस्पॉन्सिबिलिटीज विच अ पर्सन हैज टू फॉलो. उसकी ये रिस्पॉन्सिबिलिटी होती है कि मैं अगर हमें इतने सारे हमें फंडामेंटल राइट्स मिल रखे हैं कि हम चाहे जहाँ घूम सकते हैं, फिर सकते हैं, बोल सकते हैं, खा सकते हैं, पी सकते हैं, जो चाहे वो कर सकते हैं, वो हम करें, लेकिन उसके अलावा हमारे पास ही कुछ रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं जिसको भी हम बेयर करें और अपनी कंट्री की को अच्छे से अच्छा कॉन्ट्रीब्यूशन दें, सो दैट वी शुड बी कॉल्ड अ गुड सिविलाइज्ड सिटीजंस ऑफ वन कंट्री. फाइन, आई होप बोथ द फंडामेंटल राइट्स एंड द फंडामेंटल ड्यूटीज मस्ट बी क्लियर टू यू ऑल. सो लेट्स प्रोसीड फर्दर टू नो सम मोर अबाउट इट. यस, as we have discussed about fundamental rights and duties, there are certain laws which later on becomes a law, like that those laws are known as directive principles of the state policy. जैसे कि सती प्रथा है, ठीक है, डाउरी सिस्टम है. वो पूरा जो हमारा कॉन्स्टिट्यूशन फ्रेम अप हुआ था, जरूरी नहीं कि एक ही टाइम में सारे नियम कायदे कानून बना दिए हों, नहीं. कुछ चीजों को मद्देनजर रखा गया कि भाई ये चीजें हो सकती हैं और आने वाले समय में उसको सबकी सेफगार्डिंग करने के लिए उसको नियम कायदे कानून आगे आने वाले समय में, फ्यूचर में कह सकते हैं, वो बना दिए जा रहे हैं, ठीक है. तो उसको हम बोलते हैं डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ द स्टेट पॉलिसी, जिसको डायरेक्शन प्रोवाइड करना है, उसको कह सकते हैं, ठीक है. अब हम पढ़ते हैं सेक्युलरिज्म के बारे में. वो क्या होता है, जैसे कि आप लोगों ने पढ़ा कि भी इंडिया में बहुत सारे लोग रहते हैं, अलग कास्ट कम्युनिटी और ट्रेड के लोग रहते हैं. बट इफ वी से अबाउट इंडिया एज अ कंट्री एज अ होल,
it does not promote any particular religion, that India is a Hindu state. No. India is a Muslim state. No. India does not have any particular caste. It does not promote any sort of particular community of the people. Fine. The citizens who are living in India can practice their own religion, practice their own caste, but India as a whole does not promote any particular religion, right? India does not have an official state. Official language हम हिंदी कह सकते हैं, मातृभाषा है हमारी, ठीक है, लेकिन हम ऑफिशियल स्टेट की कोई लैंग्वेज नहीं है हमारी. राइट टू फ्रीडम ऑफ रिलीजन इज गारंटी, चाहे जो भी है, अभी हम लोग पहले भी डिस्कस कर चुके हैं, दे आर फ्री टू प्रैक्टिस हर रिलीजन, फ्री टू प्रोपोगेट एनी रिलीजन, दे आर फ्री टू बी अ पार्ट ऑफ एनी रिलीजन. समटाइम यू माइट हैव सीन दैट कोई हिंदू फैमिली में बॉर्न होता है और वो मुस्लिम में चेंज हो जाता है, कोई क्रिश्चियनिटी में चेंज होता है, सो दे आर फ्री टू डू सो. नो बाउंडेशन इज देयर. गवर्नमेंट डज नॉट फंड एनी रिलीजन, जैसे कि गवर्नमेंट डज नॉट गिव फंड टू एनी रिलीजन और रिलीजियस इंस्टीट्यूशन, लाइक सो मेनी रिच टेम्पल्स वी हैव, तिरुपति बालाजी एंड सो मेनी पीपल गो एंड गिव डोनेशन टू दैट टेम्पल्स. But India as a state does not promote any religion, nor it provides fund to any of the religious institutions, whether it's temple, mosque or anything. कहीं भी वो जाकर दान दक्षिणा भी नहीं दे सकते, ऐसे कहते नहीं गुरुद्वारे में जाके दान दे दीजिए, या तिरुपति बालाजी है, बद्रीनाथ है, हम जाके चढ़ावा चढ़ा रहे हैं, साईं बाबा को सोने का मुकुट चढ़ा रहे हैं, बहुत सारी ऐसी न्यूज आते हैं. लेकिन जो हमारी इंडियन गवर्नमेंट है वो किसी पर्टिकुलर कम्युनिटी को नहीं कहती है, पर्टिकुलर कास्ट को नहीं प्रमोट करती है, ना ही किसी पर्टिकुलर रिलीजियस को प्रमोट करके वहां पे फंड डाल देती है, ठीक है. द स्टेट कैन नाइदर फेवर एनी रिलीजन नॉट डिस्क्रिमिनेट एनी पीपल, कहीं भी वो इंटरफेयर नहीं करती है, डिस्क्रिमिनेट भी कहीं नहीं होता, जो है वो सब है. सेक्युलरिज्म अगर हम अपने इंडिया में बात करें तो हमारे ये है जो मेन रिलीजन रहते हैं, हिंदुज्म है, जैनिज्म है, बुद्धिज्म है, सिखिज्म है, इस्लाम है एंड क्रिश्चियनिटी है. आप इनमें से वर्ड निकालते जाइए एंड यू विल बी फाइंडिंग एन इंडियन इन ऑल द कास्ट, इज़न्ट इट? हु आर वी discriminate who is Hindu and who is Muslim when there is Ram in Ramzan and Ali in Diwali. Fine. तो ये क्या है कि जो हमारी गवर्नमेंट है किसी के साथ पक्षपात या फेवर पार्शियलिटी नहीं करती है, बट इवन दो कुछ चीजें हैं जिसमें गवर्नमेंट इंटरफेयर करती है. क्यों करती है? अगर कुछ चीजें देखते हैं जो गलत हो गई है, जैसे कि You might have studied in history also कि पहले क्या होता था जब women exploitation was there, उनको पढ़ने का अधिकार नहीं था, तो उसमें ये होता था कि सके सिस्टम नहीं था. उसमें क्या है कि अगर किसी लेडी के हस्बैंड की डेथ होती है और उनको जलाया जाता है, ठीक है, तो उसमें क्या है उस लेडी को भी उस हस्बैंड के साथ जला दिया जाता था, ठीक है. तो ये चीज तो भाई गलत होती थी, तो बहुत सारे सोशलिस्ट रिफॉर्मर्स आए, राजा राम मोहन रॉय, ईश्वर चंद्र विद्यासागर आए, तो इन्होंने सोशल अपलिफ्टमेंट स्पेशली फॉर वुमेन्स अपलिफ्टमेंट एजुकेशन में दयानंद सरस्वती का बहुत बड़ा रोल है. इन्होंने काफी कुछ किया हमारे इस सोसाइटी के इवन को दूर करने के लिए. तो गवर्नमेंट ने क्या किया, बेशक ये हिंदू का एक कल्चर था उन्होंने बना रखा था, बट दे हैव डन मेड अ लॉ, नो सती सिस्टम शुड बी टोटली प्रोहिबिटेड बिकॉज इट इज टोटली इनह्यूमन एक्टिविटी टू डू सो. फाइन, लाइक अभी आपने रिसेंटली सुना होगा 3 तलाक के जो मामले थे, ये भी क्या है एक कम्युनिटी की है कि मुस्लिम्स में होता है तलाक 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 और हो गया तलाक. लेकिन अब ये कहा भाई ये बेशक उनका कानून था, लेकिन हम गवर्नमेंट ने उसमें इंटरफेयर किया कि भाई ये गलत है, ऐसे आप किसी की जिंदगी को हैम्पर नहीं कर सकते, टोटली रॉन्ग, किसी के 3 बार कहने से वो बिल्कुल अलग हो गए पार्टनर.
तो उन्होंने गवर्नमेंट उसमें इंटरफेयर किया और कहा नहीं, माइनॉरिटीज में अगर कुछ गलत होता है किसी भी रिलीजन कास्ट में जो टोटली इनह्यूमन है, तब इंडियन गवर्नमेंट उसमें इंटरफेयर करती है और उसको सॉर्ट आउट करने की कोशिश करती है. ठीक है, सेक्युलरिज्म इट ऑलवेज से दैट वी द पीपल ऑफ इंडिया आर नॉट प्रमोटिंग एनी पर्टिकुलर कल्चर कास्ट क्रीड और रिलीजन, बट इफ एनी ऑफ द गवर्नमेंट सीज दैट इफ ऑफ एनी ऑफ द रिलीजन इज डूइंग समथिंग व्हिच इज टोटली इनह्यूमन, देन द गवर्नमेंट इंटरफेयर्स इन इट एंड मेक करेक्शन नेसेसरी. लॉज एंड रूल्स आर ऑल्सो बीइंग मेड टू प्रमोट इट. लाइक अगर हम उनकी बात करें जो हमारे सिख भाई होते हैं, उनमें क्या है, पगड़ी बांधने का ट्रेंड होता है. अब पगड़ी बंधी हुई तो फिर वो हेलमेट कैसे लगाएंगे, तो उनको लिए एजम कर दिया जाता है. जिन्होंने अमृत चखा होता है वो लोग क्या कर सकते हैं, वो अपने साथ एक वेपन कैरी करते हैं, ठीक है, चाकू टाइप का या तलवार टाइप का. तो जब ऐसी चीजें जाएगी तो फिर एयरपोर्ट में कैसे जा सकते हैं कि आप भाई लोहा है उसको डिटेक्ट हो जाएगा तो आपको किसी मॉल में एंट्री नहीं मिलेगी. बहुत सारी चीजें होती है, प्रबंध होते हैं, प्रतिबंध होते हैं इन सब चीजों पे, लेकिन उनको एजम कर दिया जाता है कि भाई वो अपने रिलीजन का है, वो उसको प्रमोट कर रहा है. ठीक है, तो नियम कायदे कानून बनाए गए हैं, लेकिन जब हम किसी के मौलिक अधिकारों को हनन ना करते हुए उनका प्रमोशन करते हैं, कुछ एक्सेप्शंस होते हैं जब गवर्नमेंट इंटरफेयर करती है और कुछ लीनियंट भी हो जाती है. ठीक है, तो उनके लिए हेलमेट लगाना कंपल्सरी नहीं है. उनके लिए मॉल में गए और वो अगर वो मेटल डिटेक्टर ने वो टेस्ट किया कि भाई इन्होंने तो वेपन कैरी कर रखा है छोटा सा ही सही, बट उनको इजाजत मिल जाती है आने जाने की. ठीक है, तो दीज आर द सर्टेन फंडामेंटल राइट्स ड्यूटीज एंड डायरेक्टिव प्रिंसिपल्स ऑफ द स्टेट पॉलिसीज एंड सेक्युलरिज्म ऑल्सो वी हैव डिस्कस्ड. फाइन, ऑल वी कैन से ऑल इन ऑल वी आर वन. चाहे हम जिस भी जात धर्म संप्रदाय के हूँ, लेकिन है तो हम हिंदुस्तानी और हम एक हैं. ठीक है, इसके लिए प्रमोट करने के लिए इसका मतलब ये नहीं है कि हम अपने जो फंडामेंटल राइट्स मिली हैं या ड्यूटीज मिली हैं तो उसका हम अनड्यू एडवांटेज लें. हमारे पास अगर कुछ राइट्स हैं तो कुछ ड्यूटीज हैं और कुछ मॉरल रिस्पॉन्सिबिलिटीज हैं, जिसके तहत हम अपने देश की प्रगति और उन्नति के लिए काम करते रहे, सो डेट वी कैन सी इंडिया एज अ one of the most developed countries by the contribution of me and you all and the citizens of India. I hope you have understood the chapter. Here we come to the end of the chapter, our constitution, how it was being framed, how it was being drafted, what are its introduction, that is a preamble, what does the preamble recognizes it, and so many things we have came to know about it. So, my dear students, stay connected to know more and more about our constitution, world geography, Indian geography, history, and many things we will be having in our upcoming lecture. By the time, you people keep learning, keep growing, and thanks for watching.